हेलो, वेलकम बैक टू माय चैनल विलेज फूड रेसिपी। आज हम बनाएंगे चिकन कोफ्ता। चिकन कोफ्ता बनाने के लिए हमने यहाँ पर लिए हैं 300 ग्राम का चिकन, जो कि ग्राइंडर कर लिए हैं हमने, और एक मीडियम साइज़ प्याज जो कि बारीक चॉप कर लिए हैं, और यहाँ पर हमने हरी मिर्च, हरी धनिया और एक मीडियम साइज़ का प्याज जो कि दरदरा ग्राइंडर कर लिए हैं हमने। अदरक लहसुन का पेस्ट हम इस्तेमाल करेंगे। जीरा पाउडर हाफ टी स्पून, नमक स्वाद अनुसार, मिर्ची हाफ टी स्पून, हल्दी हाफ टी स्पून। अब सारे इंग्रेडिएंट को हम मिला देंगे। हम सारे इंग्रेडिएंट को मिक्स कर लेंगे हल्के हल्के। आप चाहे तो इसमें बेसन भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन बेसन डालने से उसका टेस्ट जो होता है वो अलग हो जाता है, इसीलिए मुझे बेसन अच्छा नहीं लगता है, इसीलिए मैं बेसन इसमें नहीं यूज कर रही हूँ। अगर आपको पसंद है तो आप यूज कीजिए, कोई मसला नहीं। लो जी, हमारा कोफ्ता तैयार हो गया है। अब इसको हम सेव देते हैं। गोल गोल करके आप साइड में रख दीजिए। मैं जिस तरह से कर रही हूँ आप इस तरह से कर लीजिए, करिए, या फिर आप दोनों हाथ में भी कर सकते हैं गोल गोल। देखिए, लो जी, हमारा कोफ्ता तैयार हो चुका है। अब हम चूल्हा जलाएंगे। लो जी, हमारा चूल्हा जल चुका है अच्छी तरह से। अब इसमें हम पैन बैठाएंगे। अब इसमें हम तेल डाल चुके हैं। अब हाई फ्लेम में गर्म होने तक इंतज़ार कीजिए कोफ्ते डालने के लिए। देखिए, हमारा तेल गर्म धीरे धीरे हो रहा है। लो जी, हमारा तेल गर्म हो चुका है। अब इसमें हम कोफ्ते डालेंगे। कोफ्ते अभी वाइट हुए हैं। जब तक के गोल्डन ना हो जाए आप मत निकालिए कोफ्ते को तेल से। गोल्डन होने तक आप धीरे धीरे उसे पलटिए। कोफ्ते तो सब बनाते हैं, लेकिन मिट्टी के बर्तन में जो आप बनाइए उसका टेस्ट कुछ अलग ही होता है। हम ये विलेज स्टाइल कोफ्ते बनाते हैं। आप एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा मिट्टी के बर्तन में। लो जी, हमारा धीरे धीरे कोफ्ता धीरे धीरे गोल्डन होने लगा है। देखिए फ्रेंड्स, देखिए हमारा कोफ्ता बिल्कुल पूरा गोल्डन हो चुका है। अब इसको हम निकाल देंगे। अभी वही सेम पैन हम बैठा देंगे। यहाँ पर मैंने लिए हैं जीरा, दालचीनी का एक टुकड़ा, काली मिर्च, लौंग। इसे तेल में डालिए। इसके बाद हम ऐड करेंगे मसाला।
अदरक लहसुन का पेस्ट। सॉरी फ्रेंड्स, कुछ कारण के वजह से हमारा वीडियो जो है कि डिलीट हो गया है थोड़ा सा। जो हमने पहले, हमें प्लीज़ माफ़ कर दीजिएगा। जो हमने पहले से डाले थे कि जीरा, लौंग, काली मिर्च, उसके बाद हमने ऐड किए थे अदरक लहसुन का पेस्ट, वो थोड़ा सा भूनिएगा। उसके बाद जाके एक टमाटर का पेस्ट करके उसके बाद हमने डाले हैं। और उसके बाद हमने जी 1/2 टीस्पून जीरा पाउडर, 1/2 टीस्पून मिर्ची का पाउडर, 1/2 टीस्पून हल्दी पाउडर और नमक स्वाद अनुसार, हमने इतना ही डाले हैं। उसके बाद हम भून रहे हैं जब तक कि तेल ऊपर नीचे से ऊपर तक ना आ जाए। अब बस भूनते रहिए। देखिए गाइस, हमारा तेल जो है कि ऊपर आ चुका है। हम इसमें ऐड कर रहे हैं दही। और दही मिक्स करने के बाद आप भूनिए। आंच आप ज़्यादा नहीं दीजिए, धीरे मीडियम आंच में आप भूनिए। आप अगर तीखा बहुत खाना पसंद करते हैं तो हरी मिर्ची आप काट के डाल सकते हैं इसमें। कितना हमारा कोफ्ते का अच्छा कलर हुआ है, देख सकते हैं आप फ्रेंड्स। लो जी, हम इसको सर्व कर लेते हैं कोफ्ते को। आप इसे रोटी में या चावल में भी खा सकते हैं, कोई मसला नहीं। बहुत टेस्टी का बनता है ये कोफ्ता। आप चिकन का बनाए या मटन का बनाए, किसी का भी बनाए, लेकिन कोफ्ता बहुत ही टेस्ट लगता है खाने में। और मिट्टी के बर्तन में तो और भी ज़्यादा मज़ेदार लगता है। अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आई तो लाइक, शेयर, कमेंट कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा लेटेस्ट वीडियो के लिए। आज का वीडियो अच्छा लगा है तो फीडबैक देना मत भूल लीजिए। अस्सलाम वालेकुम।